Now, as I said, the stories here today are really about resilience and hardship and the kind of hardship that we can't even imagine. And yet women have shown so much strength. And today I'm going to introduce our next speaker who actually couldn't complete her education. So remember, this place you're sitting, Loreto College, it's a privilege, this education that you're getting. Here's a young woman who couldn't complete her education, couldn't even complete her schooling, was married off at an early age, had to spend a lot of her time in a Ghungat, and how she went from that to creating, you know, applique work from Barmer that made her an international star. And she was recently on Kaun Banega Crorepati with Amitabh Bachchan as well. So opening the door for conversations that women come to believe that anything is possible. May I please welcome Ruma Devi on stage. Big round of applause for Ruma Devi. And aap inse abhi sunengi. Aiye Ruma Devi baithiye. And in conversation with her, as we've said, this festival would not be possible without the unstinting support of Facebook. You heard from Anki Das in the morning, a proud Loreto alum. Calling one of Anki's colleagues, Shruti Moge, on stage now to be in conversation with Ruma Devi. May we please welcome Shruti. Hi, everyone. I'm Shruti, and we have on stage Ruma Ji. She's the president of Grameen Vikas Evam Chetna Sansthan, Nari Shakti Award winner, designer of the year 2019, and also a KBC participant. She's an expert craftsman and has trained 22,000 women artisans in Rajasthan. She is a chief initiator, a role model for many women across Rajasthan in generating continuous income for artisans and becoming the face of women empowerment. Her story has inspired many women to stand up and question male dominance in Rajasthan. A big round of applause for Ruma Devi Ji. Ruma Ji, Barmer ke ek chote se gaon se aap aayi hain. To Barmer se lekar Germany ke fashion ramp tak ka safar aur jo seemaye aapne langhi hain, purush satta ki seemaye, shiksha ki seemaye, paise ki seemaye, kis tarah ka aapka safar raha hai yahan tak ka? नमस्कार, मैं राजस्थान बाड़मेर ज़िले से हूँ और वहाँ पे जैसे आपने बताया कि गांव से यहाँ तक का सफ़र कैसा रहा, तो वहाँ गांव में एक इकट्ठे गांव में घर नहीं होते हैं, वहाँ पे दोरों के बीच में दूर दूर ढाणियाँ बनी हुई है और वहाँ पे एक किलोमीटर दो किलोमीटर ऐसे दूर दूर घर होते हैं और वहाँ मेरा जन्म हुआ रावसर गाँव में। जब मैं 4 साल की थी तो मेरी मम्मी की डेथ हो गई थी और जब मैं 8वीं में पढ़ रही थी तो मेरा स्कूल छूट गया था। उसके बाद मैं दादी के साथ में घर में बैठ के कसीदाकारी करना, पानी लाना, यही रोज़मर्रा की ज़िंदगी जी रहे थे और जब मैं 17 साल की थी तो मेरी शादी हो गई थी। शादी के बाद लगा कि अब कुछ सही हो गया, लेकिन वहाँ ससुराल में भी आर्थिक रूप से बहुत तंगी थी और जब 2 साल बाद में मेरा बेटा हुआ तो मैंने सोचा अब खुशियाँ आएगी, लेकिन वो भी सिर्फ 48 घंटे ही रह पाए क्योंकि इतने पैसे मेरे पास नहीं था जो उनकी मैं ज़िंदगी बसा सकूं। उसके बाद मैंने सोचा अब घर में नहीं बैठूंगी, कुछ ना कुछ काम करूंगी, लेकिन क्या काम करें, पढ़े लिखे थे नहीं और हुनर के सिवाय कोई साधन भी नहीं था, तो सोचा क्यों ना जो दादी से सीखा है ये हुनर से ही अपन कुछ काम करते हैं। अड़ोस पड़ोस की 2-3 महिलाओं से पूछा कि अपन मिल के कोई काम करते हैं, लेकिन वहाँ पे महिला को घर से निकलना भी काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और वो भी अनपढ़ महिलाओं के लिए बहुत ही दिक्कतें आती है। जब हमने 2-3 महिलाओं ने मिल के काम शुरू किया, हाथ की जो कढ़ाई होती है वो तो हम कर लेते, लेकिन जो बैग्स वगैरह बनाना होता है उसके लिए सिलाई मशीन की ज़रूरत होती है, तो सिलाई मशीन के लिए हमारे पास पैसे नहीं थे। हमने 10 महिलाओं का एक समूह बनाया
और 100-100 रुपए इकट्ठा करके एक सेकेंड हैंड मशीन खरीदी और उससे काम शुरू किया। जब हमने काम शुरू किया तो अब मार्केट की दिक्कत थी, जो काम करने वाले महिलाएं तो बहुत है वहाँ पे, लेकिन मार्केटिंग करने वाले पुरुष ही होते हैं। तो हमने सोचा हम खुद ही मार्केटिंग करेंगे, लेकिन ये नहीं पता था कैसे बिल बनते हैं, कैसे मार्केट तक प्रोडक्ट कैसे पहुँचाया जाए। लेकिन हमने लोकल मार्केट के लिए ही बैग्स वगैरह बनाना शुरू किया। वहाँ से हमें पता चला कि ग्रामीण विकास चेतना संस्थान है जो हैंडीक्राफ्ट का काम कर रही है, वो आपकी मदद कर सकते हैं। तो हम 2-3 महिला इकट्ठे होके वहाँ गए और वहाँ अभी हमारे सेक्रेटरी है विक्रम सिंह जी, उनसे जाके मिले। हमने बोला हमारा एक समूह है और हम काम करने के लिए सक्षम है, अगर आप हमारी हेल्प कर सके। तो उन्होंने बोला कि हमारे पास काम है लेकिन काम करने वाले नहीं हैं। तो हमें सैम्पलिंग दी गई और हमने नेक्स्ट डे सैम्पलिंग वापस लेके गए तो उन्होंने बोला बहुत अच्छे प्रोडक्ट बनाए आपने, आपको और काम दिया जाएगा। हमें 3 दिन का काम मिला और जब 3 दिन का काम मिला तो हमने रात को सोए नहीं, पूरा करके नेक्स्ट डे ही लेके चले गए। जब उन्होंने बोला कि 3 दिन का काम दिया था आप तो 1 दिन में ही पूरे करके लेके आए, हमने बोला काम था हमारे पास में, कितनी खुशी थी, हम सोए कहाँ थे, हम तो बना के लेके आ गए। फिर इस हिसाब से हमें बहुत ज़्यादा ऑर्डर मिला तो हमने और महिलाओं को जोड़ना चाहा, क्योंकि ये परेशानी मेरी अकेली की नहीं थी, वहाँ के गाँव में जो महिलाएं रहती हैं वो हर महिला की कहानी है। तो फिर उनको साथ में जोड़ने का सोचा और गांव-गांव गए, उनके घर में गए तो काफ़ी परेशानियां भी आई कि उनके घर वाले ये नहीं मानने को तैयार है कि हमारी महिलाएं काम करेगी। तो हमने उनको भी समझा के कुछ महिलाओं को काम दिया, जब उनके पास भी पैसे आने लगे तो पड़ोस की महिलाएं जुड़ना शुरू हुई, ऐसे करके हमने ये सफ़र शुरू किया था। हेलो, आज आपके साथ 22,000 महिलाएं जुड़ी हैं और हर दिन ज़्यादा महिलाएं जुड़ रही हैं। आपने मुझसे कहा था कि बाड़मेर में ही करीब 1-1.5 लाख महिलाएं हैं अभी जो इस तरह का काम करती हैं और जो जुड़ सकती हैं इस पहल में। तो आप किस तरह से देखती हैं कि किस तरह से आप इन महिलाओं को जोड़ेंगी आगे जाके, और ये जो आपका सफ़र रहा है यहाँ तक, जब आप उसको थाईलैंड लेकर गई या आप उसको मलेशिया लेकर गई या सिंगापुर लेकर गई, तो वहाँ पे कैसा रहा और किस तरह का रिसेप्शन था, किस तरह से लोगों ने आपका काम सराहा, और जब आप वहाँ जाती हैं तो आप किस तरह से अपना जो काम है वो दिखाती हैं? जब हम बाड़मेर से पहली बार बाहर गए एग्जीबिशन के लिए दिल्ली में, तो हमें पता चला कि जो बाड़मेर में 2 लाख से ऊपर आर्टिजन है, हैंडीक्राफ्ट का काम कर रही है, इनके इतने अच्छे प्रोडक्ट बना रही है, लेकिन बाड़मेर का कहीं नाम नहीं था। तो हमने सोचा कि अब हमें और कुछ नहीं करना है, सबसे पहले बाड़मेर का नाम होना चाहिए, क्योंकि ये क्राफ्ट है देखते ही लोग बोले ये बाड़मेर से है। तो उसके बाद में ये सफ़र शुरू हुआ हमारा मार्केटिंग के लिए। और जर्मनी से हेम टेक्सटाइल का फेयर होता है जर्मनी में, वहाँ से कॉल आया कि हमने इंडिया से एक एनजीओ को सिलेक्ट किया है और वो आप हैं। तो हमें बहुत बड़ी खुशी हुई कि हमको बाहर विदेश में जाने का मौका मिल रहा है। और जब हम जर्मनी गए और वहाँ पे हमें ये तो मौका मिल गया और वहाँ के जो स्पेस थे वो भी फ्री था, लेकिन चैलेंज ये था वहाँ पे बूथ बनाना है, वहाँ जाने के लिए किराया भी चाहिए, वो भी हमारे पास नहीं थे। तो काफ़ी लोगों से मदद लेके वो भी काम पूरा किया और वहाँ जाने के बाद हमें पता चला लोगों में कितना करेज है हाथ का काम देख के। वो पहले तो बोले कि ये क्या मशीन का काम है इतना सुंदर, मैंने कहा नहीं ये हमारा हाथ का काम है और पूरा हैंडवर्क है। तो लोग पागल हो गए, बोले हमें जो भी लाए हो हमें दे दो। काफ़ी लोगों ने मतलब बोला ये मैं लूँगा, क्योंकि हमें नहीं पता था कि इतना सारा कितना सामान लेके जाना है। तो हम कम ही लेके गए और सारा सेल हो गया 2 दिन में ही, हमारा 4 दिन का था तो 2 दिन ऐसे ही निकले सैम्पलिंग के जरिए। तो ये जब हम मार्केट में जाते हैं तो लोग बोलते हैं कि आप जो ये बना रहे हैं, बेड कवर, कुशन कवर, कर्टन्स बनाते थे हम, इसमें इसको नया कैसे करें? तो एप्लिक में ड्रेसेस नहीं बन रही थी, बेड कवर तो हर कोई एक बार खरीदता है, बार बार नहीं खरीदता, लेकिन जो कपड़े होते हैं वो बार बार खरीदते हैं लोग। तो हमने सोचा क्यों ना अपन गारमेंट्स बनाए, कॉटन में गारमेंट्स बनाने शुरू किया, अच्छा रेस्पॉन्स मिला। उसके बाद में हम फैब्रिक को चेंज करते हैं तो फिर सिल्क के फैब्रिक पे साड़ियाँ बनानी शुरू की, कुर्ते, दुपट्टे। अब बना लिए तो देखेंगे कैसे लोग, फैशन शो करें, फैशन शो से तो हमें
बहुत नाम सुनते ही ऐसा लगता था फैशन शो क्या होता है, मतलब छोटे कपड़े पहनना वगैरह ये फैशन शो होता होगा. तो फिर अनीता डोंगरे जी हमारे पास आए और हमें बोला कि हम लेक में फैशन शो करें, क्या आप हमारे साथ करना चाहेंगे? तो उस टाइम हमने मना कर दिया कि फैशन शो हम नहीं करते. लेकिन जब उन्होंने किसी और के साथ किया, हमने उनके फोटोग्राफ देखे, तो हमें लगा कि नहीं, फैशन शो तो हमें करना ही चाहिए, ये तो बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है. उसके बाद में हमने एक राजस्थान हेरिटेज वीक हो रहा था जो प्रसाद बेड़ेपा करवाते हैं, और उसमें बीबी रस्सेल, अब्रामन ठाकुर, हेमंत त्रिवेदी वगैरह भाग लेते हैं. तो उनसे हमने जाके बोला कि हमें भी फैशन शो करना है. तो उन्होंने बोला यहाँ पे डिजाइनरों का फैशन शो हो रहा है. उन्होंने कहा हम भी आर्टिजन हैं, लेकिन एक बार मौका दे के देखिए. उन्होंने हमें मौका दिया और हमने उनके साथ में फैशन शो किया. जब सारे बड़े डिजाइनर थे, हमारा फैशन शो शुरू हुआ, तो वो सब खड़े होकर तालियां बजा रहे थे, इतना अच्छा लगा उनको. और हमें भी बहुत खुशी हुई कि हमारे इनके साथ में फैशन शो किया और सब लोगों ने देखा. उसके बाद में काफ़ी लोगों को पता चला कि एप्लिक में इतने अच्छे कपड़े बन रहे हैं, और मार्केट में भी हमें बहुत अच्छा सपोर्ट मिला फैशन शो के ज़रिए. और फैशन शो के ज़रिए ही शायद आपको केबीसी में भी इनवाइट किया गया, तो वो आपका एक्सपीरियंस कैसा था? रूमा देवी जी को केबीसी में इनवाइट किया है, आप लोगों ने देखा होगा सोनाक्षी सिन्हा के साथ और अमिताभ बच्चन जी के साथ इनका जो इंटरेक्शन था वो कैसा रहा? और जब केबीसी में इनवाइट किया जाता है तो हमें तो पता नहीं कि क्या होता है, तो उसके पहले क्या क्या करवाया जाता है? शूटिंग होती है, आपसे आके मिलते हैं, और किस तरह का आपका एक्सपीरियंस था सोनाक्षी जी से और अमिताभ बच्चन जी से मिलने का? श्रुति जी, जब हमने फर्स्ट फैशन शो किया था वो तो हमें बहुत ही घबराहट हो रही थी, लेकिन आज के टाइम में ट्राइब्स इंडिया के साथ में मिल के हम पूरा इंडिया का शो ऑर्गेनाइज करवाते हैं, और ट्राइब्स आर्टिजनों को प्रमोट करने के लिए ट्राइफेड के साथ में जुड़ के, उनके एमडी सर है प्रवीर कृष्णा जी, तो उन्होंने हमें बोला कि आपको हमारे जहाँ पे भी आर्टिजन है उनके फैशन शो करवाने चाहिए और उनके प्रोडक्ट को मार्केट में दिखाने चाहिए. तो उनके साथ में मिलके अब हम साल में 10 फैशन शो करवाते हैं. और केबीसी से जब कॉल आया हमारे पास में कि हम केबीसी से बोल रहे हैं और आपको इनवाइट करना चाह रहे हैं, तो हमें लगा कि केबीसी से हमें कौन बुलाएगा, फेक कॉल हो सकता है. लेकिन नेक्स्ट डे और कॉल आया कि आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं और हमारा करमवीर एपिसोड हो रहा है, उसके लिए आपको आमंत्रित कर रहे हैं कि आप आए और हम आपको सम्मानित कर पाए, हमें एक मौका दीजिए. तभी से इंटरव्यू वगैरह सब शुरू हो गया, और 3 महीने का ये प्रोसेस होता है. और उन्होंने पूरा स्टोरी कवर किया, फिर उनकी टीम आई. जब हमारा एक फैशन शो था दिल्ली में TIF का, तो उसमें वो शूट करने के लिए आए, पूरे फैशन शो शूट किया. फिर उनकी टीम बाड़मेर आई, 3 दिन वहाँ पे शूटिंग चली, जहाँ मेरा बचपन गुजरा और गांव में कैसे काम हो रहा है, पूरा एक पिक्चर बनाया. और उसके बाद में हमें बॉम्बे बुलाया शूट के लिए. जब हम बॉम्बे गए और अमिताभ बच्चन जी से मिले, तो ऐसा लग रहा था कि हकीकत में मिल रहे हैं या एक सपना देख रहे हैं. बड़ा रोमांचक पल था वो मेरे लिए. और सोनाक्षी सिन्हा भी बहुत ही अच्छे से मेरे साथ में आके उन्होंने बातें की, और वो मतलब ऐसे बोली कि रूमा जी मेरे फ़ैन हुए या नहीं, मैं तो रूमा जी की फ़ैन हो गई. और मैं इनके लिए ब्रांडिंग भी करूँगी. तो बड़ा अच्छा लगा कि हमारे काम को लोग पसंद करते हैं. जो आर्टिजन गांव से बाहर नहीं निकल पाते हैं, वो खुद फैशन शो के रैंप तक पहुँचे हैं. तो ये 11 साल का मेरा सफ़र था, 10 महिलाओं से शुरू हुआ, और आज 22,000 प्लस महिलाएं मेरे साथ में जुड़ी हुई है, और उनको बहुत ही प्राउड फील हो रहा है. इन महिलाओं के साथ जो आपका सफ़र रहा है वो बहुत ही रोमांचक सफ़र रहा है, लेकिन इसमें बहुत कठिनाइयां भी आई होंगी. हम जिस तरह के समाज में रहते हैं, वहाँ पे कई बार महिलाओं को बाहर निकलना, महिलाएं काम करें, ऐसा कई लोग पसंद नहीं करते हैं. आप एक छोटे से गाँव से हैं जो सीमा के पास का गाँव है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा टैलेंट है, लेकिन इस तरह की सीमाएं भी हैं. तो किस तरह से वो, किस तरह की परेशानियां थी, और किस तरह से आपने अपने परिवार को मनाया, आपने इन 22,000 महिलाओं के परिवार को मनाया कि वो, कि महिलाएं अपने आप आएं और काम करें अपने सशक्तिकरण के लिए?
कोई भी काम करते हैं तो कठिनाई सबसे पहले आती है. कठिनाई का सामना करे बिना तो अपन आगे कुछ काम कर ही नहीं पाते. जब मैं मेरे घर से बाहर निकल के काम शुरू किया तो घर वाले भी बोलते अब क्या काम करोगे, ऐसे नहीं करते हैं, महिलाएं सिर्फ घर पे रहती है, घर का काम करती है. और पड़ोसी भी ऐसे बोलते कि इनकी बहू वहाँ जा रही है, पता नहीं क्या कर रही है. लेकिन आज सक्षम है तो सब साथ में है हालांकि. और जब गाँव में महिलाओं को काम देना, उनसे काम करवाना बहुत ही कठिन भरा था. वहाँ पे जाने के लिए कोई सड़क नहीं है, पैदल जाते थे, पीने के लिए पानी नहीं है. लेकिन वो सारी कठिनाइयों का सामना किया. और जो उनके घर में जाना और उनसे बात करना, जो लोग बोलते थे, कभी कभी तो मुँह पे दरवाजे भी बंद हो जाते थे, लेकिन हमने ये हिम्मत कभी ऐसा नहीं मान, कभी वे लगता था कि हम छोड़ दे यार अब बहुत हो गया, लेकिन फिर भी हमें लगता कि मैंने मेरे खुद के रोज़गार के लिए काम शुरू किया, आज इतनी महिलाओं को रोज़गार मिल रहा है तो मैं क्यों छोड़ूं. हिम्मत करके सारी महिलाओं को हिम्मत बन गई कि आप काम करो, घर में बैठ के करो, कहीं आपको बाहर नहीं जाना है. जो भी आपको 2-3 घंटे दिन में टाइम मिले उसी में काम करो, घर का भी काम करेंगे, ऐसे करके उनको समझाया. लेकिन आज जब मैं एक महिला को बोलती हूँ कि आपको दिल्ली जाना है, वहाँ पे एग्जीबिशन है, बॉम्बे जाना है, तो 10 महिलाएं तैयार होती हैं. दिल्ली की बात करें तो अभी आपको नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था जो राष्ट्रपति भवन में आपको मिला था. कैसा लगा, आपके परिवार को कैसा लगा और क्या बताना चाहेंगे लोगों को उस बारे में? जब नारी शक्ति पुरस्कार में सेलेक्ट हुई तो मेरे पास में कॉल आया था कि आप सेलेक्ट हो गए. उस टाइम मैं नोएडा में थी, एग्जीबिशन में थी, मेरे साथ में आर्टिजन भी थे. बहुत खुश हुए हम कि वास्तव में हमारा सिलेक्शन हो गया है और आप नारी शक्ति पुरस्कार मिल रहा है. लेकिन वो लग रहा था राष्ट्रपति भवन में जाएंगे, फिर नेक्स्ट डे प्रधानमंत्री जी के वहाँ पे भी खाने का होता है, तो बहुत ही प्राउड फील कर रही थी मैं. और जो ये नारी शक्ति सम्मान मिला ये मेरी अकेली का नहीं था, वो मेरा हमारी 22,000 महिलाओं का था. जब आपने ये काम करना शुरू किया तो आप हैंडीक्राफ्ट में ही क्यों गई? आपने कुछ सोचा होगा कि मैं ये कर सकती हूँ, मैं कुछ और भी कर सकती हूँ. हैंडीक्राफ्ट के बारे में आपने सोच के किस तरह से काम को बढ़ाया? क्योंकि शुरू से मुझे लगाव था कि जो अपनी संस्कृति है इनको ना छोड़े और इन्हीं से ही आगे बढ़ते, क्योंकि कला ख़त्म हो रही थी, वहाँ सब कला से दूर जा रहे हैं. लेकिन कला को जिंदा रखना है तो अपन को ही कुछ करना पड़ेगा, तभी महिलाओं को लेके इतना सफ़र शुरू किया था. आप अपनी संस्कृति की बात करती हैं तो हमने आपको जब भी पैनल पे देखा है या जब भी फैशन शो के लिए जाते हुए देखा है तो आप हमेशा अपनी जो ट्रेडिशनल पोशाक है उसमें ही रहती हैं. तो क्या आपको कभी लगा कि आपको अपने आप को बदलने की ज़रूरत है घुलने मिलने के लिए, क्योंकि आप सिंगापुर जा रही थी, जर्मनी जा रही थी, या आपको ऐसा लगा कि आप जैसी हैं वैसे ही रहना चाहिए? जब मैं बाड़मेर से बाहर गई तो मुझे लगा कि सब ऐसे कपड़े पहन रहे हैं, मैं एक ऐसा क्यों पहन रही हूँ, थोड़ा सा लगा. लेकिन ये अपनी पहचान है, कहीं पे भी जाते हैं. जैसे राजस्थान से बाहर जाते हैं तो बोलते हैं आप राजस्थान से, जब इंडिया से बाहर जाते हैं तो बोलते हैं आप इंडिया से. कितनी भी सारी भीड़ हो लेकिन अपन दिखते हैं, अपनी ये संस्कृति झलक रही है, ये मेरी पहचान है, इसीलिए मैंने इनको नहीं छोड़ूंगी, ना छोड़ी कभी. तो पार्टिंग थॉट, यहाँ पे इतनी सारी लड़कियाँ हैं, महिलाएँ हैं जो कि आपसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड है, मैं भी आपसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड हूँ. अगर आप लास्ट में कुछ बोलना चाहेंगे सबके लिए कि कैसे आगे बढ़ें और महिलाओं को क्या करना चाहिए आगे बढ़ने के लिए, तो क्या कहना चाहेंगे आप? सबसे पहले तो महिला महिला को सम्मान दे, सपोर्ट करे, अपने हक के लिए खुद लड़े. हम सब में कोई ना कोई हुनर ज़रूर है तो क्यों ना हुनर के जरिए आगे बढ़े. अगर विश्वास है तो अड़े रहे और खड़े रहे. Thank you so much. And I think as I've been seeing, we've just been seeing extraordinary stories of resilience and courage, and we probably need to realize how privileged we are in so many different ways. Now, I'm going to request Shruti and Ruma Devi ji to stay on stage for just a moment, because
आई थिंक इट्स ओनली फिटिंग कि क्योंकि आपका जो एप्लीक का काम था रूमा जी, क्योंकि वो दुनिया भर में मशहूर हुआ है और आपने एक वो हुनर दिखाई है जिसके बारे में आपने बात की, हमें लगा कि हम कोलकाता की और भारत की एंड इवन इंटरनेशनली वन ऑफ द मोस्ट ब्रिलियंट डिज़ाइनर्स के हाथ आपको ऑनर कराएं. सो ओपनिंग द डोर फॉर द अचीवमेंट्स ऑफ वुमेन एवरीवेयर, फ्रॉम विलेजेस टू सिटीज, फ्रॉम इंडिया टू the international arena, no stage is too big. Anamika Khanna, and we'll be talking to Anamika in just a moment, but first I thought it's appropriate that Anamika Khanna honor Ruma Devi for the great work she's doing in the world of fashion. And this for us is what We the Women is all about. Can we request you to Anamika, can I request you to say a few words? क्योंकि रूमा जी एक, जैसे हम सुन रहे थे, एक गांव में उनकी पैदाइश हुई, शादी हुई, और आप मुझे एक बार ही बता रही थी ना कि घूंघट ऐसे ना रखे, ऐसे रखे, वो थोड़ा बताएंगी? जी, हमारे वहाँ क्या है, घूंघट में काम करते हैं, जो भी सुई धागे का काम है इतना घूंघट रख के ऐसे काम करती है महिलाएं. लेकिन मैं बोलती हूँ उनको, आंखें खराब हो जाएगी, आप घूंघट मत हटाइए, लेकिन सिर ढक के रखिए, लेकिन इतना कठिन काम भी मत करिए जो अपनी आंखों की रोशनी चली जाए. वुड यू लाइक टू से समथिंग अबाउट हर वर्क? मैंने आपको अभी बैक स्टेज सुना और शायद आपकी लंबी लाइन में एक मैं भी फैन हो गई हूँ. कंग्रेचुलेशंस. एंड मुझे सही में ऐसा लगता है कि किसी समय पर अगर आपके साथ काम करने का मौका मिले, मैं भी वहीं से हूँ, राजस्थान से, और अगर हम लोग साथ में कभी कुछ कर पाएँ तो शायद इट बी अ बिग प्रिविलेज. थैंक यू. लेट्स हैव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर रूमा देवी. थैंक यू श्रुति.